ये थे मेरे कबूतर गैंग, आपको दिखाया है। अभी चलते हैं अपने शेरू गैंग की तरफ। शेरू गैंग आपको दिखाएंगे, आजा। शेरू गैंग, जूनियर शेरू चूं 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 लगाई हुई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैर अफियत से होंगे। अच्छा भाई, मैं हूं ज़ैद राजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मुलाक भाई मलाल। तो वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा आपसे रिक्वेस्ट होती है कि मेरे चैनल को अपने फैमिली फ्रेंड के साथ सब्सक्राइब कर दें। आप तमाम दोस्तों का शुक्रिया। तो वीडियो को बढ़ाते हैं आगे की तरफ। आज वीडियो है ये मिट्ठू के साथ। ये देखें मिट्ठू मेरा किधर आके बैठ गया है। आज बताते हैं आपको कि मिट्ठू को हैंड जो है ना टाइम कैसे किया जाता है। ये मैं मिट्ठू लेके आया था, तकरीबन 10 दिन का था। तो इसको हमने पाला है घर में। तो इसको ऐसे हमने ट्रेनिंग दी है कि ये काटता भी नहीं है, और जो बंदा भी फिंगर रखता है या हाथ रखता है तो उसके हाथ के ऊपर आके ना बैठ जाता है। तो आपको दिखाते हैं कि कैसे आप अगर पैरेट लेते हैं, ये रॉ पैरेट है, तो उसको कैसे आप ट्रेनिंग दे सकते हैं। ये देखें आपके सामने, मैं इसको फिंगर रखूँगा तो ये आके फिंगर पे बैठेगा। आजा, ये देखें, ये चेक किया आपने। यूँ ही इसके आगे फिंगर रखी है तो ये सीधा आके ना फिंगर के ऊपर बैठ चुके हैं। तो इसके साथ बड़ी मेहनत करनी पड़ती है, तब जाके ये ऐसे हैंड टाइम जो है ना होता है। तो इसकी खुराक जो है, इसको फीडिंग वगैरह, इसको ज़्यादातर हम ग्रीन चिली वगैरह डालते हैं। फल फ्रूट जो भी हो ये खाता है, और रोटी भी बड़े शौक़ के साथ ये खाता है। इसको फिर रखते हैं, फिर आपको एक दफ़ा फिर चेक करवाते हैं। ये सीधा आगे ना मैं नाश्ता करता हूँ तो ये आके मेरे घुटने के ऊपर आके बैठ जाता है। इसको फिर आपको ये देखें, देखा है, 1 मिनट के अंदर ये आके ना फिंगर पे बैठ जाता है। बाकी बर्ड्स भी आपको दिखाता हूँ, लेकिन आज मैंने सोचा कि आपके साथ ये शेयर किया जाए कि मिट्ठू को कैसे हैंड टाइम किया जाता है। ये चेक करें, जितनी बार भी इसको नीचे उतारेंगे, जितनी बार इसके आगे फिंगर रखेंगे, ये देखें, ये आगे फिंगर पे बैठेगा। फिर मैं इसको उतारता हूँ, फिर इसके आगे फिंगर रखते हैं, ये देखना, ये माशाल्लाह से ये चेक किया आपने, ज़बरदस्त। तो ये था मिट्ठू, इसके बारे में आपको थोड़ा सा बताया है मैंने। ये ऊंची जगह पे ना आके घुटना, अगर आप ऊंचा रखेंगे ना, ये आके आपके घुटने के ऊपर भी बैठेगा। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये सामने ये मेरे घुटने पे बैठा हुआ है। तो आइए चलते हैं एक जगह पे ना, आपको दिखाते हैं। वहाँ पे चिड़ियों ने ना बच्चे वगैरह निकाले हुए हैं, तो वो आपको घोंसले में दिखाते हैं कि चिड़ियों ने कहाँ पे बच्चे दिए हुए हैं। ओए बेटा, इसकी जो है ना खुराक भी आपको चेक करवा देते हैं। ये देखें माशाल्लाह से किस तरह ये ग्रीन चिली जो है ना बड़े ही शौक़ के साथ खाता है। ये चेक कर सकते हैं आप माशाल्लाह से। ये मिट्टू क्या खा रहा है? हैं? मिट्टू चिल्ली खा रहा है ना। ये चेक कर रहे हैं, यहाँ पे ना हमने ये एक डेकोरेशन पीस है यहाँ पे लटकाया हुआ है।
तो आइए चलते हैं, आपको दिखाते हैं कि इसके अंदर ना चिड़ियों ने घोंसला बना के तो बच्चे निकाले हुए हैं। ये आपको नज़र आ रहे होंगे, बच्चे हैं वो अंदर हैं। चिड़ियों ने ना यहाँ पे घोंसला बना के तो बच्चे निकाले हुए। ये चेक करें, मेरे जूनियर शेरू को चेक करें। ये लड़ाई करता रहा ना तो अपने भाई के साथ, तो इसका मुंह रेड हुआ हुआ है, खून निकला हुआ है इसको। ये देखें, ये वाइट वाला और ये दोनों आपस में लड़ाई करते रहे हैं। रजे हुए हैं इसलिए ये सही मुंह नहीं मार रहे। ये चेक करें, ये थे शेरू गैंग, आपको दिखाया कि हाथों पे बाजरा वगैरह खा रहे थे। अभी आते हैं इधर कबूतर गैंग की तरफ। ये है जी मेरा फैंसी गैंग, माशाल्लाह, चेक कर सकते हैं आप। ये आ चुके हैं हाथों पे, मेरा फैंसी गैंग, चेक करें आप। ये मार रहा है सबको। तो ये मैं आ चुका हूँ शेरू गैंग की तरफ अंदर। आज शेरू जो है ना नहीं आ रहा मेरे हाथ के ऊपर, ये चेक कर सकते हैं। मैं इसको दाना वगैरह खिलाने के लिए आया हूँ लेकिन ये नहीं आ रहा। ये मैंने डाल दिया है इसको इधर, अभी देखते हैं ये खाता है। ये शेरू एंड कंपनी, ये शेरनियाँ तो खा रही हैं लेकिन शेरू ऐसे ही मस्त मलंग हुआ है, कोई नहीं खा रहा। ये भी आ रही है नीचे। चेक करें, ये सारी खा रही हैं। हीरा गैंग की तरफ आया हूँ, इसको ये हाथों पे रख रहा हूँ, दाने वगैरह रख रहा हूँ लेकिन ये नहीं आ रहा है, कोई मुंह शू नहीं मार रहा। आजा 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 आजा। ये चीज़ मुर्गी जो है ना डरती है, वो नहीं हाथों से खाती, लेकिन ये जो है ना तोते की तरह हैंड टाइम हो चुका है। ये भी ये था जी हीरा गैंग, इसको हाथों पे खिलाया, ये नीचे भी डाल दिया गया है लेकिन ये नीचे से नहीं खा रहा। अब ये जो है ना हाथों से ही खाना पसंद करता है। गर्मी है भाई साहब बहुत ज़्यादा, मुझसे बैठा नहीं जा सकता कि मैं इसको पूरा हाथों के ऊपर खिलाऊं। ये नीचे डाल दिया है, ये पानी भी इसको डाल दिया है, साफ़ सुथरा और ठंडा पानी डाल दिया गया है इसको। वाइट हीरा गैंग का भी हो चुका है, ये मुर्गी अभी नीचे से खा रही है। शेरू गैंग का भी हो चुका है, इधर कबूतरों का भी जनाब दाना पानी हो चुका है, सारे ये खा रहे हैं। जूनियर शेरू गैंग का भी हो चुका है, ये भी खा पी चुके हैं। गर्मी हो चुकी है भाई साहब बहुत ज़्यादा, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया। तो ये हमने जो है ना कूलर वगैरह बाहर निकाला है, इसको पेंट वगैरह किया है, तो आज इंशाल्लाह इसको चलाएंगे। इधर पौधे वगैरह चेक करें, माशाल्लाह से प्याज वगैरह, ये फूल की एक बेल सी है ऐसे, ये सारे पौधे
गुलाब सारे। तो फ्रेंड ये थी आज की वीडियो। होप्स हो कि आपको वीडियो पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट्स कीजिएगा और चैनल को अपने फैमिली फ्रेंड के साथ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आप तमाम दोस्तों का शुक्रिया। तो मिलते हैं कल एक नई और अच्छी वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। ये चेक करें, इन्होंने चूं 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 लगाई हुई है ऐसे।